मुझे भी ये फोन चेंज करना है अब। ओए हाँ निमित गैंगमैन खड़े हुए पीछे। हमने गैंगमैन खड़े कर रखे लेकिन दूसरे कंट्री के। वो देख के हंस रहा कि भाई इनको क्या है ये पागलपन। सही में पागलपंती है वो। अरे ये जिनकी तो ये ड्यूटी होती है ना, तो उनको तो वही है, बोरिंग काम लगता है, ड्यूटी का काम लगता है। हाँ ये तो है ही कि बोरिंग ही लगता है। अगर हमारा भी ये काम हो जाएगा ना तो हमें भी खुद बोरिंग लगेगा। हाँ। रोक दिया इन्होंने। वैसे ना ये इस टाइम ना ठीक है। वो अब जब मई का महीना आएगा पूरा प्लेटफॉर्म भरा रहेगा। हाँ फिर वो पैर रखने की भी जगह नहीं रहती, क्योंकि उस टाइम में लोग जाते आते हैं। हाँ रहते हैं ना। अभी से 4 महीने की टिकट बुकिंग का रहते हैं ना ओपन। हाँ। मैंने 4 महीने जब स्टार्टिंग हुई ओपनिंग बुकिंग की, हाँ। मैं उस टाइम आया 5 मिनट हुए ना। हाँ। पूरी टिकटें बुकिंग। पूरा प्लेटफॉर्म भरा रहता है। मेरे को तो जबरदस्ती तत्काल सेकंड क्लास में बैठ के जाना पड़ता है। नहीं सेकंड क्लास नहीं, जनरल। यहाँ से तो मतलब क्या आराम से चले जाएंगे। हरिद्वार में भयंकर बाबा बाबा चढ़ जाते हैं, गिर जाते हैं। आज लोगों का अंकल एक राउंड दोगे। WAP 7 चल भाई बाय, गाजियाबाद जाइयो।